टांग में भी जाता था? नहीं सर, सिर्फ बस एक एक ही जगह पे? हमारा जो ऐसे है तो कोई ऑपरेशन तो नहीं करवाया? ये ऑपरेशन नहीं करवाया? इस साल क्लिनिक्स मैंने करवाया शावर रोड के प्राइवेट चल इसमें मुझे वो सबको काफ़ी जरूरत है। ठीक है, तो फिर क्यों दर्द हो? बस सर फिर मैं होता वजन वाला काम करते हाँ, हो? वजन। क्या काम है? अच्छा, चले आए प्लेट है, इधर आ जाओ। किस साइड पे दर्द है? ये सर ये अभी ये ठीक है, लेटें साइड करवट को के लेटें, सारे इधर करें। बैटन है साइड करवट को के लेटें, बैठ जाओ। नहीं, साइड करवट, ऐसे थोड़ा सा आगे हो जाए और आगे हो जाए, ऐसे बस रिलैक्स होने जैसा हो, कंधे को पीछे ले जाए। आप बैठे सीधा करें, पीछे जाने नहीं, आप कमर को ऐसे इधर है दर्द? ये सर ठीक है, छोड़ो। साइड चेंज करें, थोड़ा सा आगे हो जाए, यहाँ से आगे हो जाए थोड़ा सा, बस टांग में बस इधर नीचे नहीं मुड़ो, ऊपर की तरफ, पीछे मत जाओ, आगे हो जाओ। इस कंधे को पीछे जाने के आराम से थोड़ा सा ध्यान से आगे। साइड करवट जो आके उठें, इसी तरह के हाँ उठ जाए, इधर टांगे नीचे करें, ऐसे चलें, हम यहाँ भी जरा चलें, चल के देखें, अभी चेक करें। वो भी सर करता है और क्या है? अभी पहले से ठीक है पहले से ठीक है? कितना बेहतर लग रहा है? जी सर पहले तो मैं बिल्कुल मेडिसिन से पहले से वो कर दी अभी नीचे जरा हल्का सा नीचे सर मैं चलता हूँ मैं ऐसे चल अभी यूँ नीचे जरा पाँव को टच करने की कोशिश करें, आहिस्ता से आहिस्ता जाएं, ऐसे बस उठ जाएं, वापस फिर जाएं, आराम से जाएं, स्पीड से नहीं, बिल्कुल आराम से, फिर जाएं नीचे, पाँव को हाथ लगाने की कोशिश करें, बस अब देखें, ठीक है? खुश? चलो, अल्लाह बेहतर करेगा। अब जाके कम से कम 2 घंटे आपने सीधा लेटना है।